Good afternoon to all of you. Good afternoon, students. After KG 2, now this is our first computer period, ICT period. Okay. I am Raksha Patil and I am going to teach you an ICT. Okay, see, if you have books with you, you can open these books, ICT book. Okay, if you have books, just open this book, ICT. Okay, so here, before starting with the ICT, we will see some basic topics. Okay? You are there or not? Okay. सबसे पहले मुझे बताओ जो मैन मेड थिंग्स रहती है और जो नेचुरल थिंग्स रहती है उनके नाम बताओ. सबसे पहले मुझे मैन मेड थिंग्स जो ह्यूमन बीइंग ने बनाई है वो चीज़ें उसके नाम बताओ. चलो फर्स्ट मैन मेड थिंग्स मेड बाय ह्यूमन बीइंग, चलो इसका नाम बताओ. Just send me the reply in chat box. Man-made things कौन सी है जो human ने बनाई है. Send me the reply. Sleeping? All are sleeping? चलो जल्दी बताओ मैन मेड थिंग्स कौन से हैं. मैन मेड थिंग्स बहुत सारी चीजें हैं ना, फैन, टीवी, देन फ्रिज, और अभी आप यूज कर रहे हो कंप्यूटर. सी ऑल दीज थिंग्स आर मैन मेड थिंग्स. और बस, ट्रेन, ये भी मैन मेड थिंग्स है. और नेचुरल थिंग्स कौन सी है? नेचुरल थिंग्स कौन सी है बताओ. नेचुरल थिंग्स प्लांट, क्लाउड, देन रिवर, ओके, और फ्लावर्स, ऑल दीज आर नेचुरल थिंग्स. ओके, दीज आर द मैन मेड थिंग्स एंड दीज आर द natural things. Now man has made these things. Okay, in this fan, TV, fridge, computer, mixer, air conditioner, all these things are working on electricity. ये सारी चीजें किस पे काम करती है? Electricity पे. अगर electricity नहीं है आपके घर में तो ये सारा काम करेगा क्या? आपके घर का कूलर, फैन काम करेगा क्या? नहीं. सो ये मैन मेड थिंग्स है, ये चीज़ें ये इलेक्ट्रिसिटी पे काम करती. इवन कंप्यूटर आल्सो, लैपटॉप दे हैव द बैटरी बैकअप, मोबाइल्स आल्सो दे हैव द बैटरी बैकअप, 1 or 2 hours और 8 hours, 9 hours. आफ्टर दैट दे आर गोइंग टू बी
recharge again with the help of electricity only. So all these are the man-made things which works on electricity. Okay, whereas ये बस ट्रेन भी अभी तो वो कोयले पे नहीं चलते, ट्रेन भी इलेक्ट्रिसिटी पे चलती है, बट बस है, आपकी मोटरसाइकिल है, ये फ्यूल पे चलने वाली मैन मेड थिंग्स है. सो इन दिस वे देर आर मेनी थिंग्स डिजाइन बाय मैन. अशोक सरांच्या क्लासमध्ये अशोक सरांच्या क्लास सॉरी, वी विल कंटिन्यू आवर टॉपिक. दूसरी चीज है नेचुरल थिंग्स, प्लांट, क्लाउड, रिवर, फ्लावर्स, ऑल दीज आर द नेचुरल थिंग्स. इसे ये सारी चीजें मैन के हाथ में है क्या, मैन क्लाउड्स बनाता है क्या, रिवर फ्लो करने के लिए मैन है क्या, नो, दे आर नेचुरल थिंग्स. So all of you understand man-made things and natural things? समझ में आई सबको? Reply है तो? नहीं ना? आया समझ में. ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड? वेरी गुड, रिप्लाइज आर कमिंग. यस, अंडरस्टैंड मैन मेड थिंग एंड नेचुरल थिंग्स. ओके, नाउ हियर ऑन इन योर बुक ऑन पेज नंबर 5 वन एक्टिविटी इज गिवन हियर. लेट्स सॉल्व दैट एक्टिविटी. Now you understand the things, man-made things and natural things. Understand na? Yes. So here, if you have books, open your books, page number 5. We will have that activity here only. And use the pencil, okay? What activity is given there? Some things are given there, okay, pictures are given there. You have to identify whether the things are made by human or they are the natural things. So if they are made by man, okay, then you have to write yum in the box. If they are natural, then you have to write yun. Understand? So first thing kya hai? Fan. Which is the first thing here? Fan. First thing kya hai? Fan. Now tell me, fan ye hai natural thing hai ya man made thing hai? Yum ya yan? Fan kaun si cheez hai? Natural thing hai ya man made thing hai? Yum ki yan? Send me your reply. Fan ye natural thing hai ya man made thing hai? Shauni, very good. Himanshu, very good. Fan ye kya hai? Yum, man made. Then next है tree. Tree natural है कि man made है? Yan or yum for tree.
Prashant, Priya, now they are sending the answer of first. Priya, yum, very good. Second, pucha hai maine, tree. Tree is natural thing or man-made thing? Chalo, jaldi bhejo reply. Yan, Prashant Thakur means Sharvari hai kya? Nahi. Ashwini, Archit, Yan, very good. Sharvari, very nice. All now understand? Yan, this is the natural thing. Next hai, washing machine. Next hai, washing machine. So this washing machine is natural thing or man-made thing? So Rahul Arav, right answer se beta. Abhi aage ka question hai mera, washing machine. Washing machine is man-made or natural? Yum or yan? Praful Kolte. Prashant Thakur. Diyansh now. Okay. Now, yum. This is a man-made thing. Very good. You have to write yum in that box. Very nice. Now, next. Next hai, refrigerator. Next hai, refrigerator. See here, refrigerator, all are using now this. Ice cream kha rahe ho na sab? Abhi garmi ka mausam hai. So refrigerator is which thing? Man-made or natural? This is also man-made thing. Yum. Very good. Yum for man-made things. Then next is television. TV. Next is TV. Television. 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 Yum. Very good. Television is also a man-made thing. Very good. And last thing hai, flower. Last hai, flower. Now tell me, this flower is man-made or natural thing? Flower. Send me your reply fast. This flower is man-made or natural? Yes. Yeah. Flower, ye man-made hai kya? No, natural hai na, yan. Flower is a natural thing. मैंने यहाँ पे प्लास्टिक के जो आप आर्ट एंड क्राफ्ट में फ्लावर बोलते हो वो नहीं पूछा है. जो नेचुरल फ्लावर्स दिखते हैं ट्री को होते हैं वो फ्लावर्स, दे आर नेचुरल फ्लावर्स. यन, ओके. सी हियर नाउ द थिंग्स विच यू राइट विथ यम ना, दैट इज टीवी, रेफ्रिजरेटर, अगेन वॉशिंग मशीन. All these things are called machine. What we call them as a machine. और ये जो सारी चीज़ें हैं machines है, ये खुद से काम करती है क्या? No. We have to operate. अगर आपको गर्मी लग रही है और आपका फैन है रूम में, बट जब आप पावर ऑन करोगे तभी जाके फैन होगा ना चालू. अगर आप सोचोगे कि ये जो फैन है ये स्टार्ट होना चाहिए, होता है क्या? नो, बिकॉज व्हेन यू विल ऑपरेट इट देन ओनली इट विल वर्क. ठीक है, कूलर मिक्सर है, ओके. तो जब आप ब्लेंड करोगे तभी जाके वो ब्लेंड पेस्ट होगी ना. सो दीज मशीन्स आर वर्किंग विद द इंस्ट्रक्शन ऑफ ह्यूमन बीइंग. ओके,
जब ह्यूमन हम मैन उन्हें जब इंस्ट्रक्शन देते हैं तभी वो काम करती है, अदरवाइज दे आर जस्ट मशीन्स ओनली. सो बट दे मेक आवर वर्क वेरी ईजी, है ना, हमारा काम आसानी से हो जाता है ना विद द हेल्प ऑफ मशीन्स. सो हियर वी विल हैव डिफरेंट मशीन्स, अमंग दैट कंप्यूटर इज ऑल्सो वन मशीन विच वर्क्स ऑन अ यूजर इंस्ट्रक्शंस. ओके, एंड हियर अगेन यू विल हैव डिफरेंट मशीन्स गिवन इन योर बुक पेज नंबर 6. ऑलरेडी वी डिस्कस द थिंग्स, बट हियर नाउ यू हैव टू लर्न द स्पेलिंग्स. यू हैव टू लर्न द स्पेलिंग्स. ओके, दिस इज योर टू डेज होमवर्क. ओके, अगर आपके पास टेक्स्ट बुक है तो पेज नंबर 6 पे जो स्पेलिंग दिए है मशीन का, सबसे पहले कौन सा स्पेलिंग है, मशीन, एम ए सी एच आई एन ई, मशीन. विच इज द स्पेलिंग, मशीन, एम ए सी एच आई एन ई, मशीन. विच इज द स्पेलिंग, मशीन. के मशीन वर्क्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी. ओके, सो व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ई एल ई, ई एल ई सी टी आर आई सी आई टी वाई, इलेक्ट्रिसिटी. अगेन आई विल रिपीट द स्पेलिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ई एल ई सी टी आर आई सी आई टी वाई, इलेक्ट्रिसिटी. सो दीज टू स्पेलिंग्स विच आर गिवन ऑन पेज नंबर 6. ओके, यू कैन अंडरलाइन द स्पेलिंग ऑफ मशीन एंड इलेक्ट्रिसिटी एंड जस्ट लर्न द स्पेलिंग ऑफ मशीन एंड इलेक्ट्रिसिटी, एम ए सी एच आई एन ई, मशीन, इलेक्ट्रिसिटी, ई एल ई सी टी आर आई सी आई टी वाई, इलेक्ट्रिसिटी. ओके, एंड वंस अगेन यू रिवाइज दिस टॉपिक and learn the spellings. In next period we will discuss our next topic. Up to then, bye, have a nice day. फक्त कॅमेरा ऑन करा, मायक्रोफोन ऑन करा. ओके सॉरी, वी हॅव 5-10 मिनिट्स मोर टाइम, सो वी विल डिस्कस द नेक्स्ट मशीन्स ऑल्सो. ओके, विच आर गिवन ऑन पेज नंबर 7. जो आपके पेज नंबर 7 पे दी है वो भी मशीन्स आप डिस्कस करेंगे. If you have book, just open that book, page number 7. First machine kaun si hai? You only tell me the name of the first machine and which you are using regularly. Nowadays you are using that machine. Which is that picture? Which is that picture? Just tell me the picture. चलो जल्दी बताओ पिक्चर का नाम. अरे अभी भी आपके हाथ में होगा वो पिक्चर जो आपको बताना है.
जल्दी बताओ फर्स्ट पिक्चर कौन सा है, विच इज द फर्स्ट पिक्चर, विच पिक्चर इज दैट, मोबाइल स्पेल बेटा स्पेलिंग चेक करना है मोबाइल का. ओके राइट द करेक्ट स्पेलिंग ऑफ मोबाइल एम. ओके यू हैव टू राइट द स्पेलिंग एम ओ बी आई एल ई मोबाइल विच इज द फर्स्ट स्पेलिंग एंड फर्स्ट पिक्चर पेज नंबर 7 मोबाइल विच इज द फर्स्ट पिक्चर मोबाइल. वेरी गुड कीर्ति विराज हैज गिवन द राइट आंसर मोबाइल. ओके एंड व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ मोबाइल एम ओ बी आई एल ई मोबाइल. देन नेक्स्ट पिक्चर नेक्स्ट पिक्चर क्या है जल्दी बताओ. Which is the next picture? Yes, all are giving the answers now. And you have to note down the answer into your textbook, page number 7, in that activity. Yes, second picture, Soumya car. Very good. C A R car. Which is the second picture? Car. C A R car. Yes, very good. Then third picture. Jo aap third picture. Jisse pani garam hota hai. Kya kehte hai hum? You will get the hot water from that for bathing. Which is that picture? Which is that picture? Third picture batao beta kaun sa hai? गीजर. वेरी गुड प्रिया राठी मीन्स आ रही आई थिंक ना सौम्या सॉरी सौम्या हैज गिवन द आंसर. अर्णव आरव हैज गिवन द आंसर गीजर. वेरी गुड द थर्ड पिक्चर इज गीजर जी ई वाई एस ई आर गीजर. सी अभी आप यूकेजी में इतने सारे स्पेलिंग आपको नहीं होगे शायद बट फर्स्ट स्टैंडर्ड में आपको अभी स्पेलिंग्स लर्न करने हैं क्योंकि क्वेश्चन आंसर्स भी रहेंगे. ठीक है तो थर्ड पिक्चर कौन सा था गीजर. गीजर से आपको गर्म पानी मिलता है ना नहाने के लिए. वेरी गुड थर्ड पिक्चर क्या है गीजर जी ई वाई एस ई आर गीजर. लर्न द स्पेलिंग ओके गीजर जी ई वाई एस ई आर गीजर. देन नेक्स्ट मशीन कौन सी है बताओ. थर्ड मशीन क्या है सॉरी आई कैन नॉट ड्रॉ इट प्रॉपरली. थर्ड मशीन यू कैन सी दैट मशीन फ्रॉम योर बुक्स पेज नंबर 7. नेक्स्ट फोर्थ वाली मशीन कौन सी है आप आपके क्लोथ्स आयरन करने के लिए यूज करते हो विच इज दैट मशीन. आयरन. वेरी गुड आयरन विच इज दैट मशीन आयरन आई आर ओ एन आयरन विच इज द नेक्स्ट. यस वेरी गुड ऑल आर गिविंग द आंसर्स.
iron. Now after that next machine. नेक्स्ट मशीन जो आपके घर पे आपके पेरेंट्स मोस्टली यूज करते हैं, ठीक है, फॉर कैलकुलेशंस, विच इज दिस मशीन? ओके, जस्ट टेल मी फॉर द कैलकुलेशन योर पेरेंट्स आर यूजिंग दिस मशीन. चलो जल्दी बताओ. कैलकुलेटर, वेरी गुड. नेक्स्ट मशीन कौन सी है? कैलकुलेटर. व्हाट इज द स्पेलिंग? सी ए एल सी यू एल ए टी ओ आर, कैलकुलेटर. सी ए एल सी यू एल ए टी ओ आर, कैलकुलेटर. ठीक है, कैलकुलेटर इज यूज फॉर कैलकुलेशंस लाइक एडिशन, सब्सट्रैक्शन, परसेंटेज, मल्टीप्लीकेशन, डिविजन. फॉर दिस वी आर यूजिंग दिस मशीन कैलकुलेटर. ओके, देन नेक्स्ट है, नेक्स्ट मशीन कौन सी है? नेक्स्ट मशीन जो आप हर रोज शाम में चलाने जाते हो. ओके, कैसे है? आई एम नॉट एबल टू ड्रॉ दिस. विच इज दिस मशीन? रोज शाम में चलाते हो ना आप? बाइसिकल, वेरी गुड. बाइसिकल, बी आई वाई सी वाई सी एल ई, बाइसिकल. ओके, सो नेक्स्ट थ्री मशीन स्पेलिंग वी विल डिस्कस आफ्टरवर्ड्स, बिकॉज इन द वन डे इट इज डिफिकल्ट फॉर यू टू लर्न ऑल द स्पेलिंग्स. ठीक है, आज हमने कौन से स्पेलिंग देखे हैं? फर्स्ट स्पेलिंग था मशीन, M A C H I N E, मशीन. बाद में सेकेंड स्पेलिंग देखा इलेक्ट्रिसिटी, E L E C T R I C I T Y, इलेक्ट्रिसिटी. बाद में मोबाइल, M O B I L E, मोबाइल. देन कार, C A R, कार. गीजर, G E Y S E R, गीजर. आयरन, I R O N, आयरन. बाद में कैलकुलेटर, C A L, ये C A L C U L A T O R, कैलकुलेटर. और लास्ट वाली देखी बाइसिकल, B I C Y C L E, बाइसिकल. सो ये पूरे 7-8 स्पेलिंग आपको आज लर्न करने है, लर्न एंड रीड द स्पेलिंग्स. ओके, सो नाउ वी विल स्टॉप आवर लेसन एंड इवन वी विल स्टॉप आवर टुडेज क्लास आल्सो एंड लर्न द स्पेलिंग्स. गिव योर अटेंडेंस ऑन द पोर्टल. बाय, हैव अ नाइस डे.